three questions. Thank you very much, sir. Since you are in Delhi, I would request Dr. Farooq sir to please give him a bouquet and wishing him the best in his endeavor. On behalf of Delhi community, welcome you, sir. To express my gratitude to all the dignitaries who have assembled here in response to our invitation. I invite you, all of you, to join the dinner. Thank you. We want to put questions. What does this whole thing is the, for the first time that, sorry, it is for the first time I was on the, I don't even know what it was, governing council or board, because I never attended a meeting because there were no meetings. I didn't even see the platform of Aligarh because there were no meetings. We are very happy that you brought such a good presentation. Your letter was good enough, but this hard copy and your presentation is very good. And we congratulate you for taking so much effort. What would you like us to do? Because there should be some concrete before eating the food. We should be able to know what is your expectation from us? My expectation from all of you is that the minority character of the... Aligarh Muslim University and Jamia, all of them crucial at this point of time. When we are opening these 5 campuses, unless there is a clarity in the admission policy in the university, it may not bring in the desired benefit for the community. So 50% should be a blanket quota for students belonging to a community, and that is possible only when we have this minority status. Now in AMU, luckily they are getting 70 to 75 students, because it has got its own traditional way, because Muslims from around the world, they have to apply in AMU. That may not be the case when we have a campus in Hyderabad or Kishanganj or Malappuram or Pune like that. So this is Aligarh is a traditional seat of Muslim fascination. So my humble submission to particularly the honorable members of the parliament is that this matter be taken up with the honorable prime minister and other authorities and be given a big boost. And also for these 5 centers, we have got only a top grant of 25 crores. The proposal is for 2,000 crores rupees. That also needs to be taken up with the government as a special support for the Aligarh Muslim University expansion and minority education. And it will be the fitness of things, we can do it in the framework of affirmative actions under such a. What is the problem in Bhopal? Somebody was. Bhopal, we have written several letters, but we have not got any response to the government. Yeah, that's that I wanted to ask. That is what actually she can help us. Yeah. Which way I can get the land there in Bhopal? Get the land, madam. 250 to 300 acres of land, free of cost. 250. 250 to 300 acres. 250 to 300 acres of not land, much. Free not, of cost. Not much. Not much. Bihar has Bihar has given. Bihar has given. West Bengal is giving. Kerala is giving. Kerala is giving how much? 300. They are acquiring 300 acres of land. We are to Maharashtra. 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 No response. No response. These 2 states have not responded to our request. We'll get it from there. Sir, this is our copy. Did you have reservation? Ki baat kab? Nein, nein. कंट्रोल में रखती है और कंट्रोलर जनरल भी बैठे हुए हैं। अभी मैंने इन्हें दे दी रिपोर्ट। हाँ जी जी बिहार के बारे में मत चिंता कीजिए, हम लोग पूरा जमीन देंगे और अलीगढ़ यूनिवर्सिटी को पूरा मदद करेंगे। माशाल्लाह। और हम
अपने बिहारे का सबसे ज्यादा लड़का आपके यहाँ आता है और वही लोग हमको पकड़े हुए। आपको एक चिट्ठी लिखा था, अली अनवर अंसारी मेरा नाम है, आपका जवाब भी आया है और फिर एक चिट्ठी लेकर के आए हैं जवाब का जवाब आपको देने के लिए। आपका एक प्रेजेंटेशन भी देखा है, लेकिन नक्शे पर जो चीज चल रही है, दिलों को देखिए, दिल कहाँ टूट रहा है, कहाँ जुड़ रहा है। हम लोगों के लिए तो अलाव का इंतजाम यहाँ आप किए हैं, ये बढ़िया है, ठंडा है, लेकिन जो 29 बच्चों को आप वो 28 दिन से अलीगढ़ यूनिवर्सिटी के इतिहास में ऐसा कभी नहीं हुआ था, 29 लड़के यहाँ बैठे हुए हैं और ये आपके बच्चे हैं, हमारे बच्चे हैं और बिहार के हैं, उत्तर प्रदेश के, पूरे मुल्क के हैं। और जिस हालत में आप कह रहे हैं कि कट्टा लेकर के घूम रहा है, कोई FIR है क्या किसी के खिलाफ और कोई पुलिस का ऐसा रिपोर्ट है क्या? और इतना बड़ा 20,000 स्टूडेंट ये अलीगढ़ यूनिवर्सिटी क्या पूरे देश के इतिहास में, उन बच्चों को कहा जाता है कि बानरी सेना है, 20,000 लड़के इकट्ठा हुए और एक पत्ता वहाँ नहीं हिला और इस तरह से 29 लड़कों को साहब 28 दिन से आप, और हम कैसे गार्जियन हैं कि उनसे एक दिन पूछने नहीं गए कि ये बरसात में किसी को मच्छर काट करके मर रहा है, जाड़ा में मर रहा है, वो लड़के कलप रहे हैं, हमारे बिहार के हैं, उत्तर प्रदेश के हैं, ये हमारी जवाबदेही बनी है। मैं काफ़ी तकलीफ में हूँ और आपसे ये कहने आया हूँ, आपने बुलाया है तो मैं कहने आया हूँ कि एक एक दिल, बाप का दिल, आप उनसे मुकाबला करते हैं, आपका मुकाम बहुत ऊंचा है, वो बच्चे हैं, कुछ गलती भी करते हैं तो वो हमारे बच्चे हैं ऐसा। और ये मत कहिए, बड़ी गलत मैसेज जाता है, ये अलीगढ़ यूनिवर्सिटी का ये तवारीख नहीं है कि वहाँ लड़के कट्टे लेकर के और शराब लेकर के, वहाँ नमाजी लड़के हैं, वहाँ सोम सलात के पाबंद लड़के रहते हैं। आपके मुँह से कम ये शोभा नहीं देता है, एक गार्जियन की तरह से ट्रीट कीजिए, उनके जिंदगी का सवाल है, नहीं तो हमारे बच्चों की जिंदगी से अगर दिक्कत कोई होगी, अगर कोई दिक्कत होगी तो हम लोगों के लिए तो रहना मुश्किल हो जाएगा। लीजिए, आप क्रिमिनल्स भी थे वहाँ, क्रिमिनल्स हमने पता है, पढ़े हैं वहाँ, हमें मालूम है, सब नहीं ऐसे लोग हैं, इन लोगों को फंसाती रहती है, नहीं दूसरे बात चार्ज करते रहते हैं, अब हम लोग भी अपने बच्चे को कहें अनवर साहब आप लोग गार्जियन हैं, हमारे हम लोगों को हमारे हम लोगों के बच्चे रहते हैं, डिसिप्लिन से चलेंगे। मैं आपकी भावनाओं को, आपके इमोशंस को समझ सकती हूँ, बच्चों के बारे में आप बात कर रहे हैं, अगर आपको लगता है कि ये बच्चे मासूम हैं और उनके ऊपर कुछ ज्यादती हो रही है, तो हम में से दो चार लोगों को आप कहिए, हम लोग जाकर उनसे बात करेंगे, चले हम लोग, अगर कोई बच्चे चले नहीं, वो बच्चों के यहाँ क्या जाना, हम बच्चों को बुला देते हैं भैया, आपके यहाँ बच्चों को बुला, आप जरा तशरीफ रखेंगे। मैं ये कह रही हूँ कि अगर आपको लगता है कि वो बच्चे हैं, ये अगर उनमें से जैसा भाई चांदर साहब ने कहा कि अगर कोई क्रिमिनल एक्टिविटी करता है, उसको रेस्टिकेट करा था मर्डर के केस में, तो आप भी नहीं चाहेंगे कि ऐसे लोग इतने अच्छे इदारे में शामिल हो जिसके पीछे इतनी अच्छी हिस्ट्री है, सर सैयद अहमद खान से लगा के बच्चे जो रिस्टिकेट हुए हैं, पर कोई केस नहीं है, कोई क्रिमिनल नहीं है, आपको कोई जगह नहीं मिलती, मेरे घर में उन बच्चों को बुलाइए, मैं बात कर लूंगी। मैं कल सवेरे आता हूँ मैडम, कल सवेरे मैं हाउस जाने से पहले उन बच्चों को लेकर के आता हूँ। आपको हम लोग पंच मानते हैं, अगर उन बच्चों का जरा भी गलती हो तो हम लोग पहले उनको अपने घर से निकालेंगे, ये यूनिवर्सिटी से तो बाद में निकालेंगे, अगर बच्चों का दोष हो, ऐसे बच्चे ऐसे चलाए We are not investigated a single boy now. We have only suspended 18 boys and already